मम्मी मम्मी मेरे स्कूल से आ गया, घुमाने ले चलो। तूने क्या बोला? ये लो, तुमने बोला था एग्जाम में 100 नंबर मिलेगा तो मुझे घुमाने ले जाओगे? सच में? मिली, तुम एग्जाम में 100 नंबर मिलेगा तो तेरे को कश्मीर घूमने ले जाऊंगा। अरे मेरे को नहीं बोलना था। मिली, कैसे इतने नंबर मिला? चलो मैं देखता हूँ। अरे सच में तो मिला है। ठीक है मिली, चलो सामान पैक करते हैं। मम्मी मेरा अच्छा ड्रेस नहीं है, क्या होगा? मिली, मैं हूँ ना, मैं सामान को ऑर्डर दे देता हूँ। मिली, हो गया, चलो चलते हैं। मम्मी घूमने में बहुत मजा आएगा। मेरे पास जब से मिली आया तब से मैं हंस खुश हूँ और घूमने खेलने में मजा आता है। मिली लव यू। सब लोग मिली के लिए एक लाइक कर दो।